स्वामी जी। हाँ बोल रहा हूँ, बोलिए। राधे राधे स्वामी जी। जी प्रणाम, नमस्ते, कहिए। स्वामी जी मैं पूछ रहा था, हाँ ये अभी कल आपका एक एडवर्टाइज देखा था, दांत खुजली हो रहा है। हाँ हाँ, इसीलिए मैंने बहुत परेशान है, एलोपैथी का मेडिसिन बहुत खा लिया, बहुत डॉक्टर दिखा लिया, लेकिन कोई इलाज नहीं मिल रहा है मेरे को। तो पूरे शरीर में खुजली है? नहीं, दोनों साइड पे है। अच्छा अच्छा, ये जंघाओं के? हाँ। ठीक है, तो ये तो बहुत आसान है। देखो, अब सारा एलोपैथी का दवा कर लिया और खुजली नहीं मिटा। जंघाओं पर या यहाँ बगल में कहीं पर भी, गर्दन में कहीं पर भी खुजली हो जाता है जो है किसी भी प्रकार का, तो सामान्यतः तो रात को एलोवेरा जेल लगाइए, सुबह तो खुजली गायब। इतना ज़बरदस्त रिजल्ट है एलोवेरा जेल का ही, रात को लगाइए सुबह तक गायब। पूरे शरीर में जिसमें खुजली हो जाता है तो फिर कायाकल्प तेल भी लगा सकते हैं, कि जैसे दिन में तो एलोवेरा जेल लगा के चले गए ऑफिस आदि, और रात को कायाकल्प तेल लगा लिया। बहुत ही ज़्यादा कहते हैं ना, खून में गर्मी है या खून में खराबी है, उसको खून में खराबी का मतलब आप मॉडर्न मेडिकल साइंस के टर्मिनोलॉजी में बोलें तो बॉडी में बहुत टॉक्सिन्स बढ़ गए हैं, बहुत एसिड बढ़ गए हैं, लीवर बहुत वीक हो गया है, तो उसको कैसे ठीक करें? तो उसके लिए फिर सर्वकल्प क्वाथ और कायाकल्प क्वाथ एक एक चम्मच पिए, अथवा कायाकल्प वटी, गिलोय घनवटी, नीम वटी, नीम कायाकल्प गिलोय, ये गोली एक एक ले लीजिए सुबह शाम, तो परमानेंट क्योर हो जाएगा, कभी खुजली होगी ही नहीं। तो सामान्य खुजली के लिए एलोवेरा, विशेष खुजली के लिए कायाकल्प तेल, और बहुत पुरानी खुजली है तो कायाकल्प, नीम और गिलोय की गोली। तो इनका जो प्रॉब्लम था खुजली का, वो तो खाली जो है एलोवेरा जेल से ठीक हो जाएगा। जिनको बहुत ज़्यादा पूरे शरीर में खुजली आदि होती है उनके लिए भी मैंने उपाय बताया।